तो गाइस आपकी बाइक में भी स्लफ दबाते ही मैग्नेट साइड खट खट की आवाज़ आती है, जैसे चैन अलझ गई हो यानी कि टूट गई हो, या मैग्नेट की तरफ से स्लफ फ्री घूमता है, इंजन स्टार्ट नहीं होता, घूं घूं की आवाज़ आती है। तो इसका रीज़न यही होता है कि ये जो स्लफ की गिरारी होती है ये फ्री घूमने लग जाती है। इनके ऊपर यहाँ पर रोलर लगे हुए होते हैं, जिसे हम वन वे बेरिंग की गोली भी कह देते हैं हीरो की बाइकों में ज़्यादातर। तो फ्रेंड्स ये लूज हो जाते हैं। इसके पीछे एक स्प्रिंग आती है, ये वाली स्प्रिंग आती है जो हम निकाल रहे हैं। ये स्प्रिंग अंदर की तरफ दब जाती है और ये स्प्रिंग काम करना बंद कर देती है, जिसकी वजह से हमारा जो रोलर है वो बाहर की तरफ पुश नहीं होता। तो जैसे ही हम स्लफ लगाते हैं तो ये रोलर चिपक जाते हैं, या एकदम से लूज होने की वजह से बाहर की तरफ आते हैं और खटाक खटाक से आवाज़ करने लग जाते हैं। तो इसको हमें निकाल कर चेक करना है कि रोलर कहीं से कट तो नहीं गए हैं। कट जाएंगे तो इसमें खड्डे पड़ जाएंगे। अगर रोलर सही है, गोली सही है, तो आपको सिंपली स्प्रिंग को बाहर निकालना है और इसको खींच के लंबा कर देना है और वापस डाल देना है, जिससे कि हमारी स्प्रिंग प्रॉपर काम करेगी। तो जैसे ही हम स्लफ दबाएंगे तो ये जो गोलियां हैं वो प्रॉपर काम करेंगी। कई बार क्या होता है इसके अंदर डस्ट चली जाती है, जिससे कि हमारी जो गोलियां हैं वो चिपक जाते हैं। उस टाइम हमें क्या करना है कि ऐसे ही बाहर निकालना है, स्प्रिंग को चेक करना है, खराब है तो गोलियां चेंज करनी है। और इसमें WT-40 स्प्रे आता है या जो थ्रोटल बॉडी क्लीनर स्प्रे आता है उसका यूज करना है। बाकी हम ऑयल वगैरह डालते हैं वो ख़राब होता है, क्योंकि उससे डस्ट चिपकता है। तो आप देख सकते हो हमने सभी में इसमें स्प्रिंग खींच के सही कर दिया है। इसमें क्या था कि जब भी स्लफ लगाते हैं तो वन वे की तरफ मैग्नेट साइड खटाक से एकदम से आवाज़ आती है, जैसे कुछ अंदर टूट गया हो, खुल गया हो नट बोल्ट। तो ये रीज़न ये था कि गोलियां बहुत लूज हो चुकी थी, जिससे कि हम स्लफ लगाते हैं तो गोलियां कभी बाहर आ जाती थी और गरारी को टच करती थी, जिससे कि हमारी मैग्नेट साइड आवाज़ बहुत ज़्यादा आती थी। अब गोलियां टाइट हो गई, जैसे हम स्लफ लगाएंगे तो गोलियां हमारी जो इंजन को है मैग्नेट को घुमाएंगी और स्लफ बंद करते ही वापस रिटर्न अपनी जगह पर चली जाएंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।